दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लो। मेरे वीडियो के नोटिफिकेशन पाने के लिए आप इस घंटी को भी दबा दो। हेलो गाइस, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एयरपोर्ट प्रोजेक्ट यानी जनरल क्लीनर। दूसरा काम जो है वो पेप्सिको कंपनी का है। पेप्सी कंपनी है, एक्चुअली नाम है उसका पेप्सिको, जो कि है सऊदी अरबिया में। तीसरा जो काम है वो पोल्ट्री फार्म का है, पोल्ट्री फार्म हेल्पर। दोस्तों इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए अगर आप हेल्पर क्लीनर में जानना चाहते हैं तो। दोस्तों आज की इस वीडियो में शुरू करने से पहले मैं बता दूं आपको कि जब कोई बंदा मुझे कॉल करता है तो वो सुबह 10 बजे से लेकर शाम को 7 बजे के अंदर कॉल करे, और उसमें भी 1 से 2 बजे के बीच में कॉल न करे, क्योंकि नमाज का टाइम होता है तो इतने टाइम पे कॉल नहीं करना है। और दोस्तों आज का जो पहला काम है वो एयरपोर्ट प्रोजेक्ट है सऊदी अरबिया में। दोस्तों इसकी सैलरी है जनरल क्लीनर की, एयरपोर्ट क्लीनर की सैलरी बेसिक 800 रियाल है, प्लस 200 रियाल फूड, प्लस जो भी बेनिफिट वहाँ पे अगर अच्छी जगह लगा देता है। जो लोग एयरपोर्ट में काम किए होंगे उनको मालूम होगा कि अगर अच्छी जगह लगाएगा तो टिप वगैरह जो भी मिलेगी उसका ऊपर से वो। दूसरा जो काम इस वक्त हमारे पास है वो है पेप्सिको कंपनी का। आप इंटरनेट पे सर्च कर सकते हैं, और ये कंपनी के बारे में बहुत सारे लोग जानते भी हैं। ये बहुत अच्छी कंपनी है, इसमें ऊपर की कमाई बहुत अच्छी खासी हो जाती है। पेप्सिको नाम है, इसमें हेल्पर, और हेल्पर में क्या काम देगा वो आपको इंटरव्यू में मालूम पड़ेगा। और पेप्सिको कंपनी का क्लाइंट इंटरव्यू है 3 से 4 जुलाई को मुंबई के अंदर। और तीसरी बात जो मैं आपको इसमें बता दूं कि अगर आप रिटर्न हैं सऊदी अरबिया या किसी भी जगह गल्फ रिटर्न हैं तो ही आपको कंपनी लेगी, वरना नहीं लेगी। इसमें सैलरी अच्छी मिलती है, 1700-1800 लोग बताते हैं। जो पहले बैच में जो जा चुके हैं उनकी 1200-1100 सैलरी थी यहाँ पर बेसिक, लेकिन वहाँ जाने के बाद 1700-1800 रियाल तक वो लोग कमा लेते थे। तो वापस से ये काम आया है, अगर आप इसमें इंटरेस्टेड हैं तो इसमें जा सकते हैं। तीसरा जो काम हमारे पास आया है वो पोल्ट्री फार्म का अलवतनिया के बारे में आप इंटरनेट पे सर्च कर लो। अलवतनिया पोल्ट्री फार्म, जिसमें सैलरी है 800 रियाल, प्लस 3 टाइम फूड आपको कंपनी देगी। ये है आज का काम। अगर इसमें किसी भी काम में आप इंटरेस्टेड हैं तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं सुबह 10 बजे से लेके शाम को 7 बजे के अंदर, और दोपहर में 1 से 2 के बीच में कॉल करेंगे तो कोई फ़ायदा नहीं होगा। आपको डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर मिलेगा, वहाँ पे जाओ और आप कॉल कर सकते हो। तो ये था आज का काम। और अगर आप फ़ोन करें तो सिर्फ इसी के बारे में पूछें। इसके अलावा अगर मेरे पास कुछ रहेगा तो मैं उसका अलग से वीडियो बना दूंगा। चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो में अब तक के लिए इतना ही।